Good evening and welcome to the Bible study of the Life Spring Assembly of God Church on Wednesday evening. और अशुभ रात्रि आज की शाम में आप सबका स्वागत करता हूँ हमारे बाइबल अध्ययन में जो कि लाइफ स्प्रिंग असेंबली कलीसिया के द्वारा आयोजित किया गया है. This is the best thing that Jesus considers for a person. और ये वो एक ऐसी बात है जिसे प्रभु यीशु मसीह एक व्यक्ति के लिए सबसे उत्तम बात समझता है. You remember what Jesus told Martha concerning Mary. और अगर आपको याद हो कि यीशु ने मरियम से क्या कहा मार्था को लेकर. What was her main concern? Her main concern was to sit at the feet of Jesus and just listen to him. और उसकी मुख्य चिंता इतनी ही थी कि वो सिर्फ यीशु मसीह के चरणों पर बैठकर उसकी वाणी को सुनती रहे. And Jesus statement reveals that is the best thing he desires from a person. और यीशु मसीह का वाक्य इस बात को दर्शाता है कि यही सबसे उत्तम और अच्छी बात है जो प्रभु यीशु मसीह एक व्यक्ति से चाहता है. When Martha complained that Mary was not helping her, Jesus said, "Martha, Martha, you are concerned and worried about so many things, but Mary has chosen the best thing, and I will not allow anyone to take it away from her." और मार्था मार्था तू क्यों इतना चिंता में और परेशान है और क्यों तू मरियम के विरुद्ध ये शिकायत करती है क्योंकि मरियम ने तो वो सबसे उत्तम बात को चुन लिया है जिसे उससे कोई छीन नहीं पाएगा. एंड फ्रेंड्स दिस वेनसडे बाइबल स्टडीज आर लाइक सिटिंग एट द फीट ऑफ जीसस and listening to his voice and his words. और मेरे मित्रों ये बुधवार के बाइबल अध्ययन भी इसी समान है कि हम प्रभु यीशु मसीह के चरणों पर बैठकर उसकी वाणी को सुनते हैं. And he watches over this occasion and knows who are sitting at his feet. और वो इस बात को जानता है और इस बात को देखता है कि उसके चरणों में कौन बैठा है. And he says, You have chosen the best thing. और जो ऐसा करते हैं उनसे यीशु कहता है कि तुमने सबसे उत्तम बात को चुना है. So my brothers and sisters and young people, listen, those of you who are attending this Bible study online. और इसलिए मेरे भाइयों और बहनों और जवानों जो इस बाइबल अध्ययन से ऑनलाइन माध्यम से जुड़े हैं. There is nothing else that pleases the Lord so much as he is pleased when he sees God's people sitting at his feet and listening and learning. और ऐसी कोई भी दूसरी बात नहीं है जो परमेश्वर को इतना और प्रसन्न करे जबकि उसके लोग उसके चरणों पर बैठकर उसकी वाणी को सुनते हैं. Well, we are learning from the book of Corinthians, the first Corinthian letter. और हम पहली कुरिन्थियों की पत्री उसके छठे अध्याय से अपने अध्ययन में आगे बढ़ रहे हैं. We are in chapter 6. और हम छठे अध्याय पर हैं. And today we shall read from verse 12 through 20. और आज की शाम हम 12वें वचन से लेकर 20वें वचन तक पढ़ेंगे. This is the word of the Lord for today. और ये है परमेश्वर का वचन आज के दिन के लिए. Everything is permissible for me, but not everything is beneficial. Everything is permissible for me, but I will not be mastered by anything. Food for the stomach and the stomach for food. But God will destroy both. The body is not meant for sexual immorality, but for the Lord, and the Lord for the body. By His power, God raised the Lord from the dead. And he will raise us also. Do you not know that your bodies are members of Christ himself? Shall I then take the members of Christ and unite them with a prostitute? Never. Do you not know that he who unites himself with a prostitute is one with her in body? For it is said, The two will become one flesh. But he who unites himself with the Lord
is one with him in spirit. Free from sexual immorality, all other sins a man commits are outside his body. But he who sins sexually sins against his own body. Do you not know that your body is a temple of the Holy Spirit, who is in you, whom you have received from God? You are not your own. You were bought at a price. Therefore, honor God with your body. सब वस्तुएं मेरे लिए उचित तो हैं, परंतु सब वस्तुएं लाभ की नहीं। सब वस्तुएं मेरे लिए उचित हैं, परंतु मैं किसी बात के अधीन ना होऊंगा। भोजन के लिए भोजन पेट के लिए और पेट भोजन के लिए, परंतु परमेश्वर इसी को और उसको दोनों को नष्ट करेगा। परंतु देह व्यभिचार के लिए नहीं वरन पर प्रभु के लिए है और प्रभु देह के लिए है। परमेश्वर ने अपनी सामर्थ्य से प्रभु को जिलाया और हमें भी जिलाएगा। क्या तुम नहीं जानते कि तुम्हारी देह मसीह के अंग हैं? तो क्या मैं मसीह के अंग लेकर उन्हें वैश्या के अंग बनाऊं? कदापि नहीं। क्या तुम नहीं जानते कि जो कोई वैश्या से संगति करता है वह उसके साथ एक तन हो जाता है? क्योंकि लिखा है, वे दोनों एक तन होंगे, और जो प्रभु की संगति में रहता है वह उसके साथ एक आत्मा हो जाता है। वह विचार से बचे रहो। जितने अन्य पाप मनुष्य करता है वह देह के बाहर है, परंतु वह विचार करने वाला अपनी ही देह के विरुद्ध पाप करता है। क्या तुम नहीं जानते कि तुम्हारी देह पवित्र आत्मा का मंदिर है, जो तुम में बसा हुआ है और तुम्हें परमेश्वर की ओर से मिला है, और तुम अपने नहीं हो? क्योंकि दाम देकर मोल लिए गए हो, इसलिए अपनी देह के द्वारा परमेश्वर की महिमा करो। I really wished that the larger number of people will be attending or listening to this teaching from this passage. और मुझे पूरा ये विश्वास और मैं ये मेरा अनुरोध और आशा है कि बहुत सारे लोग इस अध्ययन को सुनेंगे और इन शिक्षाओं में भाग लेंगे। In this passage, Paul reminds the Corinthian believers that their body is that it belongs to the Lord. और इस वचन के इस भाग में पौलुस प्रेरित विश्वासियों को ये याद दिलाता है कि उनकी देह परमेश्वर की है। द ह्यूमन बॉडी इज अब्यूज्ड मोर देन एनी अदर थिंग ऑन अर्थ। और मनुष्य की जो शरीर या देह है वो संसार में पाए जाने वाली किसी और दूसरी वस्तु से कहीं ज्यादा उसका शोषण किया जाता है। मैन डेवलप एंड एक्सपेंड मोस्ट ऑफ देयर रिसोर्सेस ऑन थिंग्स and on machines that damages and kill the body. और मनुष्य और मानव बढ़ता चला जाता है, सयाना होता चला जाता है और यंत्रों और मशीनों को बनाता है जो अंत में जाकर देह को नुकसान पहुंचाते हैं। In comparison, और इसकी तुलना में little is done to save and nurture the human body. बहुत कम ही किया जाता है कि मनुष्य के शरीर को बचाने के लिए या उसे और समृद्ध बनाने के लिए। Now this present passage, और ये वर्तमान में जो वचन या भाग है, deals with God's case against the indulgence of human body. जो ये वर्तमान का ये भाग है वचन का, ये बात करता है कि कैसे मनुष्य मानव अपने शरीर को परमेश्वर के विरुद्ध काम में लाता है। And we are going to look at the 5 points from this passage. और इस पूरे वचन इस भाग से हम 5 बातों को देखेंगे। Number one, पहली बात, principles of Christian liberty. सिद्धांत जो मसीही आजादी के हैं। And that is what we can and you know this is something so vital and important that all the believers need to know what the Scripture teaches us. Concerning our liberty. और ये इतने महत्वपूर्ण और इतने ज़रूरी हैं कि ये सब विश्वासियों को जानना है कि क्या वचन हमें मसीही आज़ादी या स्वतंत्रता के बारे में बताता है। The first sentence says, all things are lawful for me. और 12वें वचन में लिखा है कि सब वस्तुएं मेरे लिए तो उचित हैं। It must have been a common saying
in this Corinthian church. और हो सकता है ये वाक्य कि सब चीज मेरे लिए तो उचित हैं, ये वाक्य उस कलीसिया में बड़े ही साधारण और रोजाना रूप से बोला जाना और अभ्यास करे जाना वाला है. Everything is permissible for me. कि हर एक बात मेरे लिए तो उचित है. It is a subject that desperately needs to be discussed. और ये एक ऐसा विषय है जिसे गहन वर्तमान में हमें बड़े गहन रूप से इसका अध्ययन करना है. Because even in Christian churches, क्योंकि यहाँ तक मसीही कलीसियाओं में Christian people, in the name of liberty and freedom, they, without realizing very seriously, also are guilty of abusing their body. और मसीही कलीसियाओं में भी आज के दिन यहाँ तक इतने सारे या कितने सारे मसीह हैं जो मसीही आज़ादी या स्वतंत्रता को हल्के में लेते हुए अपने शरीर को या अपनी देह के को शोषण में कर रहे हैं. And the Holy Spirit countered this slogan with, but all things are not expedient or beneficial for me. और पवित्र आत्मा ने इस उस कलीसिया में अभ्यास और बोले जाने इस वाक्य के विरुद्ध सब वस्तुएं मेरे लिए उचित तो हैं के विरुद्ध में पवित्र आत्मा ने एक बात को कहा कि परंतु सब वस्तुएं लाभ की नहीं. People always look upon the desires and urges of the body. और लोग तो हमेशा शरीर की उत्तेजनाओं के विर के अनुसार और शरीर की लालसाओं के अनुसार काम करते हैं. And they say. और वो कहते हैं. They are natural functions. और ये तो स्वाभाविक है, ये तो साधारण सी बात है. Or they are normal function. और ये तो साधारण से कार्य हैं जो एक शरीर में होते हैं. And they consider these urges as natural instinct. और वो इन भावनाओं, उत्तेजनाओं को स्वाभाविक उत्तेजनाओं के रूप में लेते हैं. And therefore, needing to be satisfied or fulfilled. और इसके परिणाम स्वरूप इन भावनाओं को, उत्तेजनाओं को पूरा भी करना है. In fact, that body becomes their beauty. उनका शरीर उनकी सुंदरता बन जाता है. And health and satisfaction. और उनका स्वास्थ्य और तृप्तता. And the body becomes the primary purpose of their life. और उनकी देह या उनका शरीर उनके जीवन का मुख्य उद्देश्य बन जाता है. They work. वो कार्य करते हैं. Sleep. वो सोते हैं. Eat. खाते हैं. For what? किस लिए? To fulfill the body's desires and urges. ताकि वो शरीर के भावनाओं को, इच्छाओं को पूरा कर सकें. And they go after their body's desires. और वो शरीर की इच्छाओं के अनुसार चलते हैं. And they see nothing wrong in satisfying their desires. और वो कहते हैं कि अपनी इच्छाओं को तृप्त करने में या पूरा करने में कोई भी गलत बात नहीं. And their argument is, और उनका तर्क ये है, since it is a natural function of their body, और क्योंकि ये उनके शरीर का एक प्राकृतिक कार्य है, the scriptures teach us teach personal liberty and freedom very clearly. और वचन भी हमें व्यक्तिगत आजादी और स्वतंत्रता के बारे में बड़े स्पष्ट रूप से सिखाता है. Where did man get his body? और मनुष्य को उसका शरीर कहाँ से मिला? God has made man and his body. परमेश्वर ने ही मनुष्य को बनाया और उसकी देह को भी. And God also made everything in the world. और परमेश्वर ने हर एक दूसरी बात को भी इस संसार में बनाया. Therefore, और इसलिए, everything is permissible to a person. हर एक बात एक दूसरे व्यक्ति के लिए अनुमति है या वो कर सकता है. However, लेकिन, there are two restrictions that must govern our freedom. दो ऐसी रोक या नियम हैं जो हमारी आजादी को संचालित करने चाहिए. And please note one thing. और कृपया करके इस बात को लिख लें. Freedom, no. Please notice one thing. और कृपया करके इस बात पर ध्यान से देखें. Freedom without discipline is dangerous. याद रखिए, अनुशासन के बिना आजादी खतरनाक है. That is why.
there are two restrictions must be imposed on ourselves that must govern our freedom. और इसीलिए दो ऐसी रोक हैं या नियम हैं जिनको हमें अपने जीवन ऊपर लगाना है, जिनके द्वारा हमारे आजादी या स्वतंत्रता को संचालित किया जाना है. The first restriction is. और वो पहली रोक ये है. Everything is not beneficial. कि हर एक बात लाभ की नहीं है. So here is what you must go for. और यहाँ पर यह है किस बात के लिए आपको आगे बढ़ना है. Whatever is permissible or whatever is beneficial. तो ऐसी बातों के लिए आगे बढ़ना है जिनकी अनुमति वचन में है और जो लाभ के लिए है. The word beneficial means. और जो शब्द लाभ है इसका मतलब है helpful. ऐसा जो सहायता करे. Worthwhile. ऐसा जिसके लिए देना या परिश्रम करना सही हो. Advisable. और ऐसी बातें जिनके लिए आप दूसरों को सलाह दे सकते हैं. और profitable. या ऐसी बातें जो लाभ की हो, आपको भलाई के काम में लाए. Example. उदाहरण के रूप में. It is profitable to eat fish. ये तो लाभकारी है कि आप मछली खाएं. But it is unprofitable to eat poison berries. लेकिन ये तो बिल्कुल ही गलत होगा अगर आप जहरीली बेर को खाना शुरू कर दें. It is advisable to keep active. और ये तो बिल्कुल ही सलाह के लिए है कि आप कार्यशील बने रहें. For what? किस लिए? For the sake of Christ's body. ताकि आप परमेश्वर की देह में कार्य करने पाएं. It is harmful to lie around. And become inactive. और ये तो खतरनाक है अगर आप कार्यशील नहीं हैं और आराम से कहीं एक कोने में उसकी कलीसिया में पड़े हैं. So what should you go for? और इसलिए आपको कौन सी बात के लिए कार्य करना है? To be active. क्या आपको कार्यशील बनना है? Doing some work. और कुछ कार्य में लगे रहना है? Or just lie down and sleep all the time. या सिर्फ लेटे रहें और हर समय सोते रहें? What is profitable? कौन सी बात लाभदायक है? Both are. I mean, you are permitted to be lazy and lie down and to do nothing. और आपको ये भी अनुमति है कि आप आलसी बने और सो जाएं, हमेशा ऐसे ही रहें. But it is not at all profitable for your body. लेकिन ऐसा करना आपके शरीर के लिए बिल्कुल लाभदायक नहीं. So that is the first restriction. और ये वो पहली रोक है. Distinguish between what is permissible and what is profitable. और इसलिए हम इस बात को पहचाने कि कौन सी बातों को करने की अनुमति है और कौन सी बातें लाभदायक हैं. And the second restriction is. और जो दूसरी रोक है. That everything is not wise. हर एक बात समझदारी की बात नहीं है. Some things enslave us. कुछ बातें हमें दास बना लेती हैं. They do not build self-image. और सेल्फ रेस्पेक्ट. और वो ऐसी बातें हमारे भीतर आत्म सम्मान या आत्म दृश्य नहीं बनाती. Paul's strong statement is this. और पॉल इस बड़ी कठोरता के साथ इस वाक्य को बोलता है. Everything is permissible for me. हर एक बात मेरे लिए उचित है. But I will not be mastered by anything. लेकिन मैं किसी भी बात के अधीन ना होऊंगा. Why not? क्यों नहीं? If everything is permissible. क्योंकि अगर हर एक बात करने की उचित है. Because it is not wise. क्योंकि ये समझदारी की बात नहीं. Why it is not wise? और ये क्यों समझदारी की बात नहीं है? Because it will not do any profit or benefit. क्योंकि ये बात करने से कोई लाभ या कोई फायदा नहीं होगा. You know, no man is to be enslaved by anything on earth. और इसलिए किसी भी मनुष्य को पृथ्वी पर मौजूद किसी भी बात का दास नहीं बनना है. Man is supposed to control everything. बल्कि उल्टे हाथ पर मनुष्य को ही सब बातों पर अपने नियंत्रण को रखना. But at the same time, लेकिन साथ ही साथ, he is not to be controlled by anything. उसको किसी दूसरे के द्वारा नियंत्रित नहीं किया जाना चाहिए. Man is to preserve his self-respect. मनुष्य को तो अपने आत्मसम्मान की रक्षा करनी है. How? कैसे? By preserving his self-control. ताकि वो अपने अपने नियंत्रण को, अपने धैर्य को बनाए रखे. When your control go out of you, जब आप अपने नियंत्रण को खो देते हैं, अपने धैर्य को खो देते हैं, that will not bring any self-respect to you. तब वो बात आपके भीतर आत्मसम्मान नहीं लाएगी. The health of his body.
एंड इट्स इमोशन और शरीर की जो स्वास्थ्य है और उसकी भावनाओं का स्वास्थ्य द हेल्थ ऑफ हिज माइंड एंड इट्स इंटेलिजेंस और दिमाग या मन का स्वास्थ्य और उसकी बुद्धिमत एंड द हेल्थ ऑफ हिज स्पिरिट एंड इट्स डेस्टिनी और आत्मा का स्वास्थ्य और उसका लक्ष्य ऑल डिपेंड्स On his controlling his body. सारी बातें तो निर्भर हैं कि कैसे एक मनुष्य अपनी देह या अपने शरीर के ऊपर नियंत्रण रखता है. That will show you how vital and important is for your body to be controlled by you. तब ये बात आपको बताएगी कि ये कितना महत्वपूर्ण जरूरी है कि आपकी देह आपके द्वारा नियंत्रित की जाए. And not allowing It to be enslaved to the things of this earth. और ये अनुमति ना देते हुए कि आपकी देह जो दूसरी बातों में पृथ्वी की दास बन जाए. Now, my friends, indulging the appetite of the body is one of the great sins of believers. और मेरे मित्रों, विश्वासियों का एक सबसे बड़ा पाप ये है कि वो शरीर की उत्तेजनाएं या भूख को पूरा करना या मिटाना चाहते हैं. And sometimes, और कई बार, ignorantly. कई बार अनजाने में Sometime, लेकिन कई बार the lack of knowledge, जो उनके पास ज्ञान की कमी है उस कारणवश why there is lack of knowledge? और क्यों ज्ञान की कमी है उनके पास they don't take advantage of the good teaching of God's word. क्योंकि वो परमेश्वर के वचन की अच्छी शिक्षाओं का लाभ नहीं उठाते In any church, किसी भी कलीसिया में you know, depending on the size of the church, और ये देखते हुए कि कलीसिया में कितने लोग पाए जाते हैं which of the services is least attended? कौन सी ऐसी सभा है जिसमें सबसे कम लोग आते हैं It is the teaching of God's word. ये तो है वो बाइबल अध्ययन का समय या परमेश्वर की शिक्षा I pray that God the Holy Spirit will move upon God's people and open their eyes to see the importance and necessity Of learning God's word. और मेरी प्रार्थना तो यह है कि परमेश्वर अपने लोगों की आंखों को खोलें ताकि वो इस महत्वपूर्ण बात को समझने पाए कि कितना जरूरी परमेश्वर के वचन से सीखना है We need to break that barrier. और हमें उस रुकावट को तोड़ना है हटाना है And the only way is for you to know What the scripture teaches. और सिर्फ एक ही तरीका है ये जानना कि वचन आपके आपको क्या बताता है And no matter what society you live in, और ये मायने नहीं रखता कि किस समाज में आप जीते हैं It is a gross sin to allow our bodies to become enslaved by any substance or things On this earth. ये तो एक बड़ा पाप होगा अगर हम अपनी देह को या शरीर को इस पृथ्वी पे मौजूद किसी भी वस्तु के दास बनने को दे दें। Whether it is the fleshly desires fulfillment, चाहे वो शारीरिक उत्तेजनाएं या लालसाओं को पूरा करना हो, that desire drives you to accomplish और वो इच्छा what your body is craving for. और वो इच्छा आपको नियंत्रित करती है कि आप उसे पूरा करने के लिए कुछ भी करेंगे Whether it is drugs, चाहे वो नशा हो alcohol, चाहे वो दारू हो smoking, चाहे वो सिगरेट पीना हो और sinful activities like immoral sexual immorality या दूसरे हाथ पर वो व्यभिचार हो so what is it driving you ये कौन सी बातें हैं जो आपको नियंत्रित किए हुए हैं and why is it that you are not able to control your body and bring your body under your subjection rather than the desires subjecting You to subject to body's desire. और ऐसा क्यों नहीं है कि आप अपने शरीर को अपना दास बनाते हैं यहाँ इसके बजाय कि आप खुद अपने शरीर के दास बन जाएं? So look at Romans chapter 6 verse 12 one more time. और रोमियो की पत्री उसके छठे अध्याय 12वें वचन की ओर हम देखें. Everything is permissible for me, but not everything is beneficial or profitable. Everything is permissible for me. But I will not be mastered by anything. That is Corinthians, that is not Roman. Corinthians. I'm sorry. माँ क्षमा करिएगा रोमियो की पत्री छठा अध्याय उसके बारहवें वचन में इस प्रकार लिखा है इसलिए पाप तुम्हारे नाश्वर शरीर में राज्य ना करे कि तुम उसकी लालसाओं के अधीन रहो
Romans chapter 6, verse 12. It says, therefore, do not let sin reign in your mortal body so that you obey its evil desires. The body's desires mostly are evil. और याद रखिए कि मनुष्य की देह की जो इच्छाएं हैं वो ज्यादातर बुरी होती हैं। If you don't allow the Holy Spirit to possess you and then control your body. अगर आप इस बात की अनुमति नहीं देते कि पवित्र आत्मा आपके ऊपर अपना कब्जा करे और उसके पश्चात आपकी देह को नियंत्रित करे, you will be destroyed by those desires. तब आप उन शारीरिक इच्छाओं से के द्वारा नाश हो जाएंगे. In Titus chapter 2 verse 2. और तीतुस उसका दूसरा अध्याय दूसरा वचन. Yes. अर्थात बूढ़े पुरुष सचेत और गंभीर और संयमी हो और उनका विश्वास प्रेम और धीरज पक्का हो. Sorry. 2:2. Teach the older men to be temperate, worthy of respect, self-controlled, and sound in faith, in love, and in endurance. This is the word of the Lord. This is the teaching of God's word. और ये परमेश्वर का वचन है और यही अपने वचन में परमेश्वर हमें शिक्षा देता है. Because otherwise, body's desires can be dangerous and destructive. क्योंकि दूसरे हाथ पर शरीर की इच्छाएं और लालसाएं तो बड़ी नाश करने वाली और विनाश की ओर ले जाने वाली है. That is the very purpose of the evil one. और यही उस दुष्ट का उद्देश्य भी है. And Galatians chapter 5 verse 23. गलातियों की पत्री उसका पांचवा अध्याय 23वें वचन में इस प्रकार लिखा है, नम्रता और संयम है और ऐसे कामों के विरुद्ध में कोई भी व्यवस्था नहीं. Chapter 5, Galatians chapter 5, verse 23 says, gentleness and self-control. Against such things there is no law. There is no other law to replace self-control. और याद रखिए कोई दूसरी व्यवस्था है ही नहीं जो आत्मनियंत्रण के ऊपर या उसको उसके बदले उसके जगह ले सके. Anything else you may do. और कोई भी दूसरी बात जो आप करते हैं. But if you don't bring your body under your subjection. लेकिन अगर आप अगर अपनी देह को अपने नियंत्रण में नहीं लाते. The desires of the body will bring you to its subjection. तब उल्टे हाथ पर ये देह शरीर की इच्छाएं और लालसाएं ये शरीर आपको अपने दासवत्व में ले आएगा. That is the message. और यही वो संदेश है. And the Christians share the authority of Jesus Christ. और याद रखिए मसीहों के पास प्रभु यीशु मसीह का अधिकार है. But लेकिन that does not give freedom to do all things. लेकिन ये अधिकार आपको सारी बातें करने के लिए आजादी नहीं देता. Even if the right to do them is there. भले ही उन्हें उन बातों को करने के लिए अधिकार आपके पास मौजूद है. And so what do you do with that? तब ऐसी समस्या के ऐसी जगह पर आप क्या करें? Your body may dictate, go ahead and do it. और आपका शरीर आपके ऊपर नियंत्रण करेगा और कहेगा जा इसे कर. But then you must be controlled by the Holy Spirit and then control your body by the help of the Holy Spirit. लेकिन आपको पवित्र आत्मा के नियंत्रण में चलना है और आपकी शरीर को भी आपको पवित्र आत्मा के नियंत्रण और कब्जे में रखना है. Now, even if the Christian is free to do all things, और मान लीजिए कि अगर एक मसीही सारी बातों को करने के लिए आजाद है, he is still not free to sin. लेकिन वो तब भी आजाद नहीं है कि पाप करे. If you claim yourself to be a follower of Christ, और अगर आप इस बात का दावा करते हैं कि आप प्रभु यीशु मसीह के अनुयायी हैं, and you profess that you have Jesus living in you, और आप इस बात का अंगीकार करते हैं कि आपके भीतर प्रभु यीशु मसीह जीवित है, and then remember
what the word of God tells you. उसके बाद आप उस वचन को याद रखिए जो परमेश्वर आपके परमेश्वर बताता है. As the fruit will show whether a tree is good or bad. कि फल इस बात को दिखाएगा कि एक वृक्ष सही है या नहीं. Your body's activities will show whether you are really a lover of God and a follower of Jesus Christ. और तब आपकी देह की गतिविधियां भी इस बात को दर्शाएंगी और दिखाएंगी कि क्या आप प्रभु यीशु मसीह के सच्चे अनुयायी और उससे प्रेम करने वाले हैं. Because you are not free to sin. क्योंकि आप आजाद नहीं है पाप करने के लिए. And usually the desires of the flesh is craving to do something which is not beneficial, which is not good for the body. और याद रखिए ज्यादातर तो शरीर की लालसाएं और इच्छाएं यही हैं उन बातों को करने के लिए जो ज्यादातर लाभकारी है ही नहीं. You know, with the limitations to a Christian's liberty are set by consequences and what is right. और एक मसीही आजादी या स्वतंत्रता की जो सीमा है वो दर्शारित या दिखाई जाती है या इस बातों से या इन बातों से कि उनका परिणाम क्या होगा. So let us take this lesson and we will continue this next Wednesday. और अगले बुधवार को हम अपनी शिक्षा को जारी रखेंगे. But consider the remaining lessons on this topic is so vital and important. Please don't miss it. और इस शिक्षा पर बचे हुए बाकी अध्ययन बहुत महत्वपूर्ण हैं और कृपया करके इनमें आप चूके ना भाग लेने से. We are not free to use our body and allow our body to indulge itself to fulfill its desires is to be controlled. और याद यू आर सेल्फ कंट्रोल. याद रखिए हम आज़ाद नहीं हैं कि हम अपनी देह को अपने आप पर कब्जा करने दें और उसके नियंत्रण और उसकी इच्छा अनुसार हम चलने दें. And what we will consider next point. और अगले बुधवार को हम जब अगले शिक्षा जिसमें आगे बढ़ेंगे. The body is not designed for sexual immorality and gratification. वो भाग होगा कि शरीर शारीरिक व्यभिचार के लिए या शारीरिक लालसाओं या उत्तेजनाओं को पूरा करने के लिए नहीं है. सो प्लीज टेक नोट ऑफ दैट सेंटेंस. और कृपया करके इस भाग का जो ये विषय है इसको आप लिख लीजिए और ध्यान रखिए. सेव आवरसेल्व्स फ्रॉम दिस परवर्ट जनरेशन. दैट्स व्हाट पीटर्स एडवाइस. और अपने आप को इस ऐसी पीढ़ी से बचा करके रखे जो परमेश्वर के विरुद्ध हो चुकी है. let, जैसा पत्रस कहता है. लेट द वर्ल्ड से एनीथिंग. होने दे संसार कुछ भी कहे. लेट द वर्ल्डली पीपल प्रैक्टिस एनीथिंग दे. होने दे संसारी लोग जो कुछ करते और अभ्यास करते हैं करने दें. दे डोंट यूज एनी रेस्ट्रिक्शंस. उनके पास कोई रोक टोक नहीं. एंड दे हु आर यू. I am free. और this is my life. I can do what I want. और वो आपसे कहते हैं कि तुम कौन हो. मैं तो आजाद हूँ कुछ भी करने के लिए. मेरा जीवन है और मैं जैसा चाहूंगा वैसा ही करूंगा. All such people who ever thought that way. और ऐसे सारे लोग जिन्होंने ऐसा कभी भी सोचा. Have brought themselves to their destruction. उन्होंने खुद को नाश की ओर ले आए. I myself lost some friends who grew up with me because they refused to control themselves but allow the desires of the body to take over. और मैंने खुद अपने जीवनों में कुछ अच्छे मित्रों को खो दिया क्योंकि वो उन्होंने इस बात को समझा नहीं लेकिन शरीर को ये मौका दिया कि अपनी लालसाओं और उत्तेजनाओं को पूरा करने तक वो आगे बढ़ते चले. My brothers and my children. मेरे भाइयों बहनों और बच्चों. That the wisdom in this scripture passage is from God. और इस वचन में ये जो ज्ञान हमें मिलता है ये परमेश्वर की ओर से है. योर बॉडी इज वेरी वेरी स्पेशल. आपका शरीर बहुत खास है. इट इज अ क्रिएशन ऑफ गॉड. ये तो परमेश्वर की सृष्टि है. इट इज गॉड हु मेड योर बॉडी. और ये विदिन द वूम्ब ऑफ योर मदर. ये तो परमेश्वर ही है जिसने आपके माता के गर्भ में आपकी इस देह को रचा.
Please understand, there is a purpose. अब एक उद्देश्य है, कृपया करके इस बात को समझें। At the end of this paragraph says. और अंत में इस वचन के अंतिम भाग में हम देखते हैं। I think we will quote that every time we finish on a lesson. और मैं हर समय जब एक शिक्षा को अब से खत्म करूंगा, मैं उस वचन को जरूर बताऊंगा। Therefore. और इसलिए। Glorify God with your body. परमेश्वर को अपनी शरीरों या अपनी देह के द्वारा महिमा दो। So is your body important? क्या आपका शरीर जरूरी है? It is vitally important because it is with your body you are to glorify God. और ये बहुत महत्वपूर्ण है मेरे मित्रों, क्योंकि अपनी देह के द्वारा ही आपको परमेश्वर को महिमा देना है। Hallelujah. Hallelujah. Your body is a beautiful instrument of God. और आपके शरीर परमेश्वर के बहुत सुंदर यंत्र हैं। And let's God's power be manifested in your body. और होने दे परमेश्वर का सामर्थ आपके जीवनों में दिखने पाए। Don't be foolish. और इसलिए मूर्ख ना बने। Saying I am free to do what I want. और ये कहते हुए कि मैं आजाद हूँ कुछ भी करने के लिए। If you love the Lord, अगर आप परमेश्वर से प्रेम रखते हैं, you will say, आप कहेंगे, as a free man, I can do anything I want to. और एक आजाद मनुष्य होते हुए, मैं तो आजाद हूँ कुछ भी करने के लिए। But before I do, लेकिन मैं इससे पहले कि कुछ करूँ, I consider whether it is profitable or beneficial. मैं इस बात को देखूंगा कि क्या ये उचित है और क्या ये लाभदायक है या नहीं। And I will do only those things. और मैं ऐसी ही बातों को करूंगा। God bless you all. परमेश्वर आप सबको आशीष दे। And you know what? We all need the Holy Spirit. और क्या आपको पता है, हम सबको पवित्र आत्मा की आवश्यकता है। It is His power. ये तो उसका ही सामर्थ्य है। So I always pray. और इसलिए मैं हमेशा प्रार्थना करता हूँ। Lord, not only you fill me with your Holy Spirit. कि परमेश्वर ना केवल तू मुझे अपनी पवित्र आत्मा से भर दे। Then I say to the Holy Spirit. लेकिन मैं पवित्र आत्मा से कहता हूँ। Holy Spirit. पवित्र आत्मा। Not only you. Fill me with yourself. कि ना केवल तुम मुझे अपने आप से भर दे, but also you possess me. लेकिन मेरे ऊपर अपना पूरा कब्जा ले ले. You know why? आपको पता है क्यों? Whatever possesses me, जो कुछ बात मेरे ऊपर अपना कब्जा लेगी, will control me. वही बात मुझे नियंत्रित करेगी. That's why I pray that prayer. और इसी कारण वर्ष मैं ऐसी प्रार्थना करता हूँ. Let us pray that prayer. और आइए हम सब यही प्रार्थना करें. Holy Spirit of God. परमेश्वर का पवित्र आत्मा. We need to be filled by you. हमें आवश्यकता है कि हम आपसे भर दिए जाएं. That we may be full of God and full of the Holy Spirit. ताकि हम परमेश्वर और पवित्र आत्मा से परिपूर्ण हो जाएं. But also. लेकिन साथ ही साथ. We want to be possessed by your spirit. हम तेरे कब्जे, तेरी आत्मा के कब्जे में रहना चाहते हैं। Because whatever possesses us, क्योंकि जो कोई बात हम पर कब्जा करेगी, will control us. वही हमारा नियंत्रण करेगी। We want to be controlled by the Holy Spirit. और इसलिए हम तेरी पवित्र आत्मा के कब्जे में पाए जाएं। So that we will do only those things that will bring glory and honor and pleasure to God. ताकि हम वो बातें करने पाए जो सारा महिमा और आदर और सम्मान परमेश्वर को दें। We give you praise, Lord. हम आपको स्तुति देते हैं परमेश्वर। In Jesus' name. यीशु के नाम में। Amen. Amen. Pray that prayer every day. और उस प्रार्थना को आप प्रतिदिन करें। And submit yourself to the Holy Spirit. और अपने आप को पवित्र आत्मा को समर्पित करें। God bless you. परमेश्वर आप सबको आशीष दे। He loves you. और वो आपसे प्रेम करता है। And he wants to be your friend. और वो आपका मित्र होना चाहता है। Amen. Amen.